बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल जारिज़िल कुर्बा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि वबनिस सबील वमा मलकत अयमानुकुम إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا ہر قسم دی حمد و ثنا تعریفات تسبیحات اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات گرامی تے درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء شفیع المذنبین رحمت للعالمین ساری کائنات رہبر رہنما پیشوا مقتدا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے اس تو قبل جمعۃ المبارک دے اندر کتاب و سنت دی روشنی دے اندر میں تسا احباب دے سامنے اسلامی حقوق بیان کر رہا سا اللہ پاک سانو اسلام اندر زندگی گزارن دی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ پاک نے جڑیاں ساڈے ذمے ڈیوٹیاں لگائیاں نے اللہ پاک کما حق ہو اون دے اُتے عمل پیرا ہوندی وی اللہ پاک توفیق نصیب فرمائے ہر مومن ہر مسلمان چند ہے میں اللہ دی بنائی ہوئی جنت اندر کل مینو داخلہ مل جائے تو انشاءاللہ الرحمن یقیناً جڑا بندہ اللہ وحدہ لا شریک نو اپنا خالق مالک رازق منن تو بعد نبی آخر الزماں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے ایمان رکھن تو بعد آپ دے بتلائے ہوئے طریقے آتے آپ دی ہر بات اتے آپ دی حدیث اتے آپ دی سنت اتے عمل کر دے تو انشاءاللہ الرحمن اے دنیا آردی ہے جڑی حقیقت اور ہمیشگی والی زندگی آخرت دی زندگی ہے اللہ پاک ہندے وچ کامیابی عطا فرمائے گا اونا کامیاب لوگاں وچ اللہ توانو مینو داخل فرمائے تو آج دے انشاءاللہ الرحمن جمعۃ المبارک دے اندر بڑا ہی اسلام دا اور نبی پاک علیہ الصلات والسلام اور آپ دے نازل ہون والا قرآن آپ دے اتے اللہ پاک نے جڑے احکامات نازل فرمائے نے انہاں دے وچوں ایک حقوق ہمسایاں دا حق کیے تو اللہ پاک نے فرمایا وَلْ جَارِ ذِلْ قُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ تو آڈا قرابت دار ہمسایا قریبی ہمسایا اور اجنبی ہمسایا اور تو آڈے پہلو دا ساتھی جمیں تسی مسجد میں کٹھے بیٹھے ہو دعائیں فرماؤ کہ ساڑھے کلو کوئی پریشان نہ ہوئے ان دن اچھا سلوک ہی میں کرنا ہے اور اگر تسی سفر کر دے ہو وہ بھی ایک صاحب دا جدو بندہ کسی نال بیٹھ دے ایک دجھے دا ہمسایا بند ہے اور جڑے تو آڑے ہاتھ دے تھلے کسی دا کارخان ہے فیکٹری ہے گار ہوئے جڑے ملازم نے انہا نال بھی اچھا سلوک کرن دا قرآن پاک نے حکم فرمایا ہے اور بات جو اللہ پاک نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُحْتَالًا فَخُورًا اللہ پاک تکبر والے انو شوہی کرن والے انو پسند نہیں کر دے محبوب نہیں رکھ دے تو اس بات والا ذرا غور فرمائیے وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے آپ دا فرمان سنیے اور اس بات نو یاد رکھیے کہ ہمسایا کس طریقے دا ہند ہے کنے حقوق رکھ دے نبی پاک نے فرمایا ایک ہمسایا جن دے تے تو آڑے تین حق نے وہ ایک حق پہلا گیڑا ہے کہ تو آڑا رشتے دار بھی ہوئے
ਤੁਹਾਡਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਉਹ ਅਕਾਰਬ ਅੰਦਰ ਵੀ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਹੋਏ। ਇੱਕ ਕਰਾਬਤਦਾਰੀ ਦਾ ਹੱਕ, ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਦਾ ਹੱਕ, ਔਰ ਇੱਕ ਹਮਸਾਇਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹਮਸਾਇਆ ਵੀ ਹੋਏ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਤਿੰਨ ਹਕੂਕ ਨੇ, ਔਰ ਇੱਕ ਹਮਸਾਇਆ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋ ਤਾਲਕ ਨੇ, ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਹੋਏ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹਮਸਾਇਆ ਵੀ ਹੋਏ, ਔਰ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਹੱਕ ਹੈ। ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਹਮਸਾਇਆ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛਾ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ, ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਰ ਕਰਨੀ। ਇਸਲਾਮ ਕੈਸਾ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਹਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਮਲ ਪੈਰਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਮਨ ਦੀ ਫੈਜ਼ਾ ਕਾਇਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਬੰਦਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਗੁਜ਼ਾਰੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਵੀ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ, ਔਰ ਕੱਲ ਆਖਰਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਿਹਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਅਹਕਾਮਾਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਰ ਕੀਤੀ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਕਾਮਯਾਬੀ ਯਕੀਨਨੀ ਹੈ ਕਿ ਯਕੀਨ ਬੰਦਾ ਰੱਖੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਯਾਨੀ ਤਿੰਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਅੰਦਾਜ਼ ਅੰਦਰ ਹੱਕ ਸਮਝਾਏ ਨੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੱਸਾ ਸਲੂਕ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਇਹ ਕੌਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ? ਆਣ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੇਰਾ ਹਮਸਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਤੰਗ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਆਪ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਦਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮ ਅਜਮਾਈਨ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਗਾਈ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ 40 ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਨੇ। ਕਿੰਨੇ ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਬੋਲੋ? 40 ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਨੇ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਇਹ ਕੌਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ? ਸਿਹਾਬੀ ਆਣ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਏ ਕੋਲੋਂ ਬੜਾ ਤੰਗ ਹਾਂ, ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਬਰ ਕਰ, ਇਹ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਆਇਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਏ ਕੋਲੋਂ ਬੜਾ ਤੰਗ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਬਰ ਦੀ ਤਲਕੀਨ ਫਰਮਾਈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਏ ਕੋਲੋਂ ਬੜਾ ਤੰਗ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਆਪਣਾ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਜ਼ੋ ਸਮਾਨ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦੇ, ਔਰ ਤੈਨੂੰ ਲੋਕ ਪੁੱਛਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਿਹਾਬੀ ਇਹ ਬਾਤ ਸੁਣ ਕੇ ਵਾਪਸ ਗਿਆ, ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਜ਼ੋ ਸਮਾਨ ਕੱਢਦਾ, ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਰਾਸਤੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਹੈ? ਆਉਂਦਾ, ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਏ ਤੋਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਾਹਨ ਤਾਨ ਕੀਤੀ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਲਾਹਨ ਤਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਆਣ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੈਨੂੰ ਲੋਕ ਲਾਹਨ ਤਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਲਾਹਨ ਤਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਕਿ ਯਾਨੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਏ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕੀਤਾ। ਉਹਨੇ ਫੌਰਨ ਤੋਬਾ ਕੀਤੀ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੋਲ ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਉਠਾ ਲੈ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਲਈ ਹੈ, ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸਲਾਹ ਫਰਮਾਈ। ਲਓ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਦੁਆਈ ਆ, ਮੁਬਾਰਕ ਕਲਿਮਾਤ ਸੁਣੀਏ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਕੋਲੋਂ ਪਨਾਹ ਮੰਗੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਇਹ ਦੁਆ ਯਾਦ ਕੀਜੀਏ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇਨੀ ਆਊਜ਼ੁ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਯੌਮਿ ਸੂਈ ਵਾ ਮਿਨ ਲੈਲਤਿ ਸੂਈ ਵਾ ਮਿਨ ਸਾਵਤਿ ਸੂਈ ਵਾ ਮਿਨ ਸਾਹਿਬਿ ਸੂਈ ਵਾ ਮਿਨ ਜਾਰਿ ਸੂਈ ਫੀ ਦਾਰਿਲ ਮੁਕਾਮਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਬੁਰੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪਨਾਹ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਵਾਂ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ,
बुरी रात कोलो बचन वास्ते तुहाडे पना विच आउना वा। आमिना दे लाल पैकरे उसनो जमाल जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे ने वमीन साथ ही सोई अल्लाह बुरी घड़ी कोलो मैं तेरी पना विच आउना वा। वमीन साहिब सो बुरे साथी दी सोबत कोलो बचन वास्ते मैं तुहाडी पना विच आउना वा। वमीन जार सोई फी दार इल मुकामा और बुरे हमसाए कोलो बचन वास्ते मैं तेरी पना विच आउना। इतना बड़ा ये मसला है, लो कुरान भी सुने ते अगे हुण सुनना तुहाडे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका वुजू फरमा रहे ने। वुजू दे कतरे सहाबा ने अपने हथां ते उठा के अपने चेहरे नू अपने जिस्मां नू मलने शुरू कर दिते ने। ते मेरे आका फरमांदे ने ओ मेरे सहाबा आ किस चीज ने तुहानू ए काम करन ते मजबूर कीता। ते सहाबा दे ने सोणिया तुहाडी मुहब्बत ने सानू एक कतरे उठा के अपने चेहरियां ते मलन ते मजबूर कर दिता है। यानी सहाबा दी नबी पाक नाल बड़ी मुहब्बत है। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदो ये अंदाज वेख्या आका फरमांदे ने अगर मेरी मुहब्बत चाहते हो तीन काम तुसी कर लो ते तुसी मुहब्बत विच सोने ते कसवटी यानी साबत होएगी। यानी तुहाडी मुहब्बत कामयाब हो जाएगी। सोनिया महबूबा वो तीन काम केड़े ने फरमाया अगर मेरे नाल मुहब्बत है जदो बोलो ते सच बोलिया करो सुभान अल्लाह। मेरे आका फरमांदे ने अगर मेरे नाल मुहब्बत है जदो लोग तुहाडे ते इतमाद करन लग पैन लोग तुहाडे ते इतबार करन तुहाडे कोल अपनी अमानत रखन ओ जदो अमानत मंगन उदो ही वापस कर दिया करो। ताखीर ना करिया करो उंदी अमानत अंदर खयानत ना करिया करो। ते तीसरा मेरे आका फरमांदे ने अपने हमसाए नू तंग भी ना करिया करो सुभान अल्लाह। यानी हमसाए नाल किन्ना अच्छा सलूक करने आओ ना जरा सुनो ध्यान नाल। मेरे आका तशरीफ फरमाने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो मेरे आका दे कोल बैठे ने ते आका फरमांदे ने अबू हुरैरा मैं पंज गल्लां दसनियां चाहना वा जड़ा इन्हां गल्लां ते अमल करेगा सिखेगा सिखाएगा अज तुसीं भी सिख लो सिखाया करो। ओ पंज कम्मां ते अमल करन वाला मेरे आका ने फरमाया कल मेरे नाल होएगा सुभान अल्लाह। उन्हूं अल्लाह मेरा साथ नसीब फरमा देंगे। पहली चीज की है लो सोने दे पानी ना लिखण वाली है। मेरे आका फरमांदे ने हराम कोलो बच जाओ अल्लाह तुहानूं आबिद बना देगा नेक बना देगा सुभान अल्लाह। हराम दे लुकमे कोलो जेड़ा बंदा बच जांदा है अल्लाह उंदी जिंदगी भी आसान फरमा देंदे ने अल्लाह उंदियां परेशानियां भी दूर फरमा देंदे ने। और दूसरी चीज मेरे आका फरमांदे ने अल्लाह दी रज़ा ते राज़ी रहा करो। ओ जिवें सोना परवरदिगार तुहाडे ते राज़ी है जो अल्लाह पाक ने तुहानू अता फरमाया रज़ा बिल कज़ा तुसी मन जाओ अल्लाह तुहानू गनी कर देगा। कई मैं वेखे ने लखां उन्हां कोल जनाब रुपये मौजूद ने मालो दौलत मौजूद है कारखाने मौजूद ने गल की है वो अल्लाह ते राजी नहीं ते उन्हां दा पेट भी भरदा नहीं जे हर वक्त अल्लाह दे शिकवे करदे रहिंदे ने साडे कोल ते है ही कुछ नहीं साडे नालों ते बार पकौड़े वेचण वाले जड़े ने वो अच्छे ने रेड़ी लाण वाले अच्छे ने। हालांकि फैक्ट्रियां दा मालिक है दुकानां दा मालिक है कारखाने दा मालिक है वजह की है अल्लाह दी ना शुक्री करदे। वो जड़ा बंदा शुक्र गुजार हुंदे अल्लाह उंदे माल विच अजाफा ही करदे जांदे ने। इत्थे कुरान दी ऐ सुनो अल्लाह फरमांदे ने अल्लज़ीना यबखलूना वयामुरूना नास बिल बुखली वयक्तुमूना मा आताहुमुल्लाह मिन फज़लिही वअअतदना लिलकाफिरीना अज़ाबं मुहीना।
कई बंदे खुद भी बखील होंदे ने, अगले बंदे नूं जिहड़ा उहनां दी सोबत विच बहिंदा है ना उहनूं भी बुहल दा दर्स देंदे ने। कई ऐसे शुगर गुजार होंदे ने, एक रोटी भी होए ते दूजे नूं आवाज़ देंदे ने आ जा साडे नाल बह के खाना खा लै, अल्लाह उहदे विच बरकत अता फरमा देंदे ने। कई खुद भी बखील होंदे ने, बुहल करदे ने। वाया मुरून अन्नास बिल बुहल, सूरा निसा कुरान दा पंजवां पारा, जे खुद भी बखील होंदे ने दूजे नूं भी दर्द। तैनूं आ चीज पकाने दी कीड़ी जरूरत सी, तैनूं फलाना खाना बनाई ने नाल ही कम भुगत जाना सी। खुद भी बखील ते बुखल दा दर्स देने वाले अल्लाह पाक फरमांदे ने वयक्तुमून मा आताहुमुल्लाह मिन फज़लिही। अल्लाह फिर अपना फजल वापस खिंच लैंदे ने, इस बखील कोलों नेमतां अल्लाह खो लैंदे ने। वअतदना लिल काफिरीन असाब मुहीना, उन्हां काफरां वास्ते अल्लाह पाक ने बड़ा दर्दनाक अज़ाब रखे है। लो सुन दे जाना ते गौर फरमाना, हजरत जाबर रज़ी अल्लाह तआला नूं हथ विच गोशत दा टुकड़ा फड़िया है। आ वेखो सहाबा एक दूजे दा कुरान, एक दूजे नूं कुरान सुना के अपनियां जिंदगियां बनाने वाले, और उन्हां सहाबा दे बारे अल्लाह दे कुरान ने की आखिया है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू अशिद्दाउ अलल कुफारी रुहमाउ बैनहुम। वो मुहम्मद मुहम्मद रसूल ने और नबी पाक दे नाल रहन वाले आपस विच बड़े नरम सन, अल्लाह तुहानू भी मैनू भी नरम फरमा दे। आमीन आखो आ प्यार नाल, इंज दे बन जाइए। हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला नो गोशत खरीदया, टुकड़ा पकड़िया गोशत दा, ते जा रहे ने। हजरत उमर आंदे ने ठहर जाओ आपे ही खाना है कि हमसाया नू भी खिलाना है, आप ही खाना है अपने हमसाया नू खिलाना है। हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला नो खामोश ने, उमर बिन खुताब ने कुरान पढ़िया, वायउ मायूरा जुल्लाजीना कफारू अलन्नारी अज़हब तुम तैयबातिकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमता तुम बिहा। कुरान दा छबियां पारा जे आइए जरा गौर फरमाना, हजरत उमर बिन खत्ताब फरमांदे ने कयामत वाले दिन कुरान कह रहे है, जदों काफरां दे सामने जहन्नम नूं और काफरां नूं जहन्नम दे सामने ले आंदा जाएगा, उन्हां दी बदअमालियां दी वजह तो ते क्या जाएगा दी जाएगी। दुनिया के बड़े मजे ले सन, कई आते ना मैं ते बड़ा लुत्फ अंदोज होया, लेकिन किसी दूजे शरीक ना करना बुहल करने वाला, वो खुद मजे ले लैके जिंदगी गुजारन वाला। अल्लाह का कुरान कह रहा जे गौर फरमाना, इसलाह अपनी फरमाना। अल्लाह दी कुरान ने वजाहत फरमाई है, वायउ मायूर सुल्ला दी ना का फारू अलन्नारी अज़हब तुम तैयबा आतिकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमता तुम भी हा, मजे दी जिंदगी दे गुजर जानी है। आ तेरे मेरे आका ने इसलाह फरमाई और मेरे आका ने दसिया की है, ये थी हजरत उमर जाबर नू दरस दे रहे ने रजी अल्लाह तआला नू, अपने खाने अंदर अपने हमसाए नू भी शरीक करी। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। इधर आमिना दे लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर विच बैठे ने, अपने सब तो प्यारी बीवी जड़ी असमतां वाली है, शाना वाली है, मुकाम वाली है, और जिंदी सदाकत दी गवाही अल्लाह दे कुरान ने दीती है, अम्मा जी ऐशा सिद्दीका। आखो रजी अल्लाह ताला अनहा नू मेरे आका फरमा रहे ने, ऐशा जदों हंडियां पकाए पानी ज्यादा पा लिया कर, उंदा शोरबा ज्यादा हो जाएगा, ते अपने हमसाए वाल जरूर भेजिया कर। अम्मा जी अगो कहिंदियां ने, सोहणिया महबूबा हमसाए दो ने मैं किंदे वाल भेजा, फरमाया जिंदा दरवाजा तेरे घर दे करीब है सुबहान अल्लाह, उंदे वाल भेजिया कर। सुबहान
सुभान अल्लाह। ते अम्मा जी आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा मुज़कियां ने एक गल सुन के अमल पैरा हो गई ने सुभान अल्लाह। हम साए दा किन्ना हक है, किन्ना हक है। हम नबी पाक अलैहिस सलातो वसलाम ने फरमाया है हज़रत जबरील आए ने उन्हें मैनू इन्नी तकीद की थी हम साए न नरमी करन दी इन्नी की थी कि मैं समझन लग पाया। मेरे दिल में ख्याल आया किरे अल्लाह जड़ा हम साए नो विरासत दा हकदार ही ना बना दे। अल्लाह अकबर कबीरा इतना बड़ा हम साए नाल अच्छा सलूक करना इतनी बड़ी नेकी है। लो सुनो तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह दी रजा तेरा दी तुसी हो जाओ अल्लाह तुहानु गनी फरमा देगा सुभान अल्लाह। और तीसरा काम एवे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने जड़ी चीज अपने लिए पसंद कर दे ओही अपने वीर लिए पसंद करो अल्लाह तुहानु मुकम्मल मुसलमान बना देगा सुभान अल्लाह। और चौथी चीज मेरे आका फरमाते ने ज्यादा हसया ना करो ज्यादा हसन नाल दिल मुर्दा हो जाते ने। और पंजवा हक मेरे आका ने फरमाया अमल दसे है इस अमल ते अमल कर लो नबी पाक दा साथ मिल जाएगा। मेरे आका फरमाते ने अपने हमसाए नाल चंगा सलूक करो अपने हमसाए नाल चंगा सलूक करो सुभान अल्लाह। आओ जरा एक होर जगह ते लेके जावा तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह दो बंदियां नाल बड़ा प्यार कर दे जे दो बंदियां नाल सुनना ओ केड़े खुश नसीब ने। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ्फन कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। अल्लाह दा कुरान कह रहा है अल्लाह उस बंदे नू बड़ा महबूब रखदे ने जड़ा जिहाद करदा दीवार बन जांदा इस्लाम वास्ते अपनी जान कुर्बान कर दिंदा उंदे नाल प्यार कौन करदा। बोलो कौन प्यार करना लो सुनते जाना अल्लाह उन्हों महबूब प्यारा प्यारा बना लेंदे ने अपना अल्लाह प्यार करते ने। और दूसरा वो बंदा जिंदे नाल हमसाया ज़्यादती करदा गल बड़ी सुनवा लीजे। कई आंदे ने लो जी असी किसी नाल बड़ा चंगा सलूक करने आ सानू अगो जवाब हुंदे उलट ही मिलदा फलां दा जी मैं बड़ा तंग हाँ फलाना दा जी मैं बड़ा तंग हाँ। वेखो तुहाड़ियां तंगियां दा नतीजा की निकलन लगा जड़ा किसी की ज़्यादती ते सबर करदा उंदे नाल प्यार कौन करदा। चाहते हो अल्लाह सानू प्यार करे ते साबर बनोगे जड़ा अपने हमसाए की ज़्यादती ते सबर करदा उंदे नाल प्यार कौन करदा। बहुत बड़ी बात है कि जड़ा बंदा जनाब किसे कई आंदे मैं अपने भाइयों नाल अपनी भैनों नाल अपने रिश्तेदार नाल बड़ा चंगा सलूक करना अगर मुफाद वास्ते करना तो फिर अजर की मिलना है किनू राजी करने वास्ते अल्लाह नू। ते जदों अल्लाह नू राजी करने वास्ते अमल करदा बेहतरीन बेहतरीन वह बंदा। बोलो बेहतरीन वह बंदा बेहतरीन वह बंदा जड़ा अपने हमसाए वास्ते बेहतरीन है ते बेहतरीन साथी ओ बेहतरीन साथियां विचों में जड़ा अपने साथी वास्ते बेहतर है। इन्हां नाल मुहब्बत अल्लाह जुल जलाल कर देने। ए कौन वाला आया सुनो ते आनल तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह दे दरबार दे अंदर कौन वाला आएगा अपने हमसाए दा दामन पकड़ेगा और अल्लाह पाक नू आखेगा अल्लाह जी इन्हें मेरी खयानत की है वो कसम उठाएगा अल्लाह मैं खयानत की नहीं की। वो कहेगा ठीक है इंदी ये गल लेकिन जदों मैनू बुराई करदे नू वेंदा सी मना किन्नी तुहाड़ी जिम्मेदारी है जदों नेकी करदा सी मैनू नेकी दा नहीं सी कहिंदा। इस वास्ते तवज्जो फरमाइए हमसाए दा किन्ना हक है
आओ जरा सुनना थे आनल के आमद वाले दिन अल्लाह दे दरबार अंदर सब तो पहला इस हदीस अंदर सब तो पहला दो हमसाया नु खड़िया कीता जाएगा एक दूजे बारे पूछा जाएगा तू इनू किन्ना नेकी दा कम आखिया सी बुरिया कमां तो किन्ना मना कीता सी इस वास्ते मैं तुहानू कहिंदा रहिना कदम उठाओ नेकी वास्ते लोगों नू नेकी दा दरस देंदे जाया करो नेकी दा पैगाम देंदे जाया करो दखलावे वास्ते नहीं अल्लाह दखलावे तो बचाए रियाकारी तो रियाकारी दा अजर की मिलना है दखलावे दा अजर की मिलना है उन्हें जाया कर लिया नेकी करो ते किंदे वास्ते ओए अल्लाह वाले ओ बोलो नेकी करो ते किंदे वास्ते लो कुरान दी एक सूरत पढ़न लगा हुंदा पूरा मफहूम तर्जमा तुहानू समझाना चाहना इंशाल्लाह बातां सामने आ जाणगियां अल्लाह फरमांदे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आराइत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन सारा मुआशरा तुहाडे सामने आउण लगा कि मुआशरे दे कैसे हालात चल रहे ने लोकां अपनियां जिंदगियां किवें तबाह कर लईयां ने और किस बहेब दे अंदर ने ना जाने मैनू किसे पुछना है कि नहीं पुछना मैं जो मर्जी करदा जावां ना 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 तेरी हर हरकत नूं कौण देख रहा है ਕੀ ਬੋਲੋ ਤੇਰੀ ਚਾਲ ਢਾਲ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਬੋਲ ਚੱਲਣ ਨੂੰ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਤੀਆਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮੋ ਜ਼ਿਆਤੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਐ ਅਦਾਲਤਾਂ ਤੇ ਕੀ ਐ ਅਦਾਰੇ ਤੇ ਕੀ ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਸਵਾਲੀਆ ਤੌਰ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਰਾਈ ਤੱਲਾ ਵੀ يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ अल्लाह पाक ने पांच गल्लां इहदे विच दसियां ने सुन नसीबां वालिया उस दिन दा फिक्र करिया कर जदों तू कल्ले शहनशाह अगे खड़िया होने जड़ा अल्लाह सामने खड़ा होण तो डर गया उस हाए डर नूं अपने सीने विच बसा लै अल्लाह तेनूं दूरियां जनता अता फरमा देणगे पर कईआं दी लुगां बड़ी ढिल्ली हुंदी है फिक्र ही नहीं करदे उहनां अंदर शैतान ने ऐसी दलेरी पैदा कर दित्ती है अज दा जुमा अपने सीने ते लिख लै दुनिया दे मुसाफिर ना जाने तेरी दस साल जिंदगी है ना जाने तेरी पंज साल जिंदगी है ना जाने तेरी वी साल जिंदगी है ऐ कोठियां महल कारोबार ऐ दोस्तां दियां महफलां ते तू छड़दियां ही छड़दियां ने अज खबरदार हो जा ऐ सूरत नूं पल्ले बनना तेरी जिंदगी संवर जाएगी अज दा पैगाम अपने सीने ते लिख लै ऐ जुमा याद रखण वाले अल्लाह दे कुरान दी सुबानी बातां सुन लै मैंने रब्बे सुल जलाल ने फरमाया आराई तल्लवी युकसिबु बिदिन क्या उस बंदे नु नहीं वेखिया जड़ा कयामत दे दिन नु चुठलांदा है आंदा कयामत आएगी ते वेखी जाएगी कई आंदे ने किसे ने किसे नु पैसे मैं तुहानू समझान लगा मुआशरे दे लिहाज नाल एक बंदा उधार किसे कोल पैसे लैंदा है जदों वापस मुतालबा करदा है आंदा लिख आए तू बड़ा काला पै गया तेनू इन्नी लोड़ पै गई है जा जिथे जोर लगदा ही लग जा उहने जोर ਇੱਥੇ ਲਾਣਾ ਹੈ ਉਹ ਆਂਦਾ ਯਾਰ ਵੇਖੀ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣੇ ਪੈਣ ਆਂਦਾ ਕਿਆਮਤ ਆਏਗੀ ਤੇ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ ਆਖੋ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਇਹ ਨਾ ਮੁਤਕਬਰ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਤਕਬਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਚੇ ਫੈਸਲਾ ਬਾਦੀਓ ਇਨੱਲਾਹ ਲਾ ਯੁਹਿਬੁ ਮਨ ਕਾਨ ਮੁਹਤਾਲਨ ਫਹੂਰਾ ਮੈਨੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਐਵੇਂ ਏਡੇ ਏਡੇ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਚੈਲੰਜ ਨਾ ਦਿਆ ਕਰ ਕਿਆਮਤ ਬਰ ਹਾਕੀ ਇਨਸਾਫ ਦਾ ਦਿਨ ਬਰ ਹਾਕੀ
ज़्यादा दिन भर हकी डर जा डर जा डर जा। जो आज तेरे जिस्म में जोर ते कुवत है वे ए जोर ते कुवत खोमन वाला कौन है। आ तेरे है जिस्म अंदर घुमंडे मेरी बड़ी ताकत है, तेरे बड़े तलकात ने बड़े फोन चलते ने, बड़े तेरे मोबाइल दियां कॉलां जांदियां ने, कम हो जांदे ओ ते ऐसी अदालत है। अल्लाह दी इजाजत तो बगैर कोई बोल भी सकदा नहीं जे। आराई तल्ला दी उकसिबु बिद्दीन, ओ लोग ने नडर हो चुके ने, है कांदा मुसलमान है, आंदा कयामत आएगी ते वेखी जाएगी, मैं उथे ही ते हिसाब कर लांगा। अस्तगफिरुल्लाह नऊसुबिल्ला, इन्ना अल्लाह तो दूर हो चुके है, कुरान तो दूर हो चुके है, इहदे ते कोई चीज असर नहीं करदी। लो सुनो ते अमल। आराई तल्ला दी उकसिबु बिद्दीन, क्या ऐसे बंदे नू नहीं वेख्या जड़ा कयामत दे दिन नू चुठलांदा है। कुरान दा तिया पारा जे सूर दना सूरा माऊ ने पढ़ के जाके कुरान तर्जमे वाला लैके तसलियां फरमा लेना। कुरान खोलो कुरान पढ़ो जिंदगियां सवर जान। आराई तल्ला दी युकसिबु बिद्दीन, ओ कयामत नू चुठलान वाला, कयामत नू चुठलान वाला ना मनन वाला। फजालिक यादुल यतीम, और यतीम नू तखे देन वाला, उंदा माल खोन वाला। छोटा बच्चा ना अगर वो यतीम हो गया है, उंदे बाप दा साया उठ गया है, अज उंदा हक खान लग्या नहीं डरदा, लेकिन अल्लाह दी नजर तेरे ते है वे। अगर उन्हां नाल इंसाफ करे, प्यार मुहब्बत करे, अल्लाह तेरे ते फजल कर देंगे। आराई तल्ला दी उकसिबु बिद्दीन, फजालिक अल्लज़ी यदुल यतीम, और तीसरी गल वाला यहुजु अला तो आमिल मिसकीन। अगर अल्लाह ने तेनू ताकत कुवत दिती है, तेरे कोल खाना मौजूद ने, भूखे नू खाना खिला के नूरा दी करन वास्ते, दराबाद नाल बोलो कि नूरा दी करन वास्ते, बड़ा औखा है किसे नू खाना खिलाया कर कि नू राजी करन वास्ते, उंदे कोलो बदला लैन वास्ते नहीं। कई आखणगे तू ते मैनू भुखा ही टक्कर गया, शोदा ही टक्कर गया, एहो जे अल्फाज ना बोलिया कर। हाय वला यहुसु अला तो आमिल मिसकीन, वला यहुसु अला तो आमिल मिसकीन। इत्थे हुण हदीस सुन लै, तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने हमसाए दी दीवार ना लो, दीवार इनी उची ना करो कि उंदे गल हवा दा झोंका भी ना जाए। अपने घर दा दरवाजा इंज बंद ना करो, उंदे बच्चे तुहाडे सिर विच खेल भी ना सकन। उंदे नाल इन्नी ला तलखी ना कर लो, ना उंदी बीमारी दी खबर लगे, ना उंदी खुशी दी खबर लगे। और मेरे आका ने फरमाया, एक हमसाया गरीब है माड़ा है, एक तगड़ा है, ते तेरे बच्चे फल लैके बाहर ना निकलन। वो गरीब दे बच्चे वेखे किरे दिल विच गल ना आ जाए, इन्ना ख्याल रखी। यतीम दे सिर ते भी हथ रखी, मस्कीन दे सिर ते भी हथ रखी। कई जनाब अगले नूं आखदे फलानी चीज़ खाधी, एक तरीफा करदे रहणगे, ते अगर वो उस ताकत जोगा नहीं ते इवें उंदा दिल जड़ा है। आंदे ने ना आम लफ्ज़ां ही साड़ना भी नहीं चाहीदा, अगर तेनू अल्लाह पाक ने अता फरमाया है, वो माल वो रिज़क तेनू किन्ने अता फरमाया है, अगर देंगा ते कमी होएगी। وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، अगर उन्दे नल बुहल करेगा, खाना खिला के किसे नू जलील करेगा, तेरे कोलो नेमत कौन खोएगा। नेमत ते अल्लाह पाक ने दित्तियां ने, एपड़े आपड़े दिल अंदर इन्नी शोही ते तकबर ना लियो। कुरान दा पंजवां पारा सूरा निसा पढ़िए, जो अल्लाह नेमता देन ते कादीर है, उंदा शुक्रिया किवें अदा करना। हजरत इब्राहिम खलीलुर रहमान अलैहि सलातो बड़े मेहमान नवाज सन। अल्लाह पाक तुहानू ही बनाए, तुसी अगे ही बड़े मेहमान नवाज, अल्लाह तुहाडे रिज़क च बरकत अता फरमाए। आमीन ते कह दिओ। बहुत अच्छे, अल्लाह तुहानू अच्छा बनाए।
अपने खाने अंदर अपने रिजक अंदर वल जारिजिल कुर्बा वल जारिल जुनूबी व साहिबी बिल जंबी व बनी सबील व मा मलकत ईमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुहतालन फहूरा। कुरान दे अंदर अल्लाह पाक ने ना चौवां दा जिक्र फरमाया है, करीबी हमसाया अजनबी हमसाया और वो बंदा जड़ा तेरे नाल बैंदा है साथी तेरा और रस्ते दे अंदर मुसाफिर मिल जाए और जिन्ना दे मालिक तुहाडे हाथ ने नौकर गुलाम ओना नाल सलूक अच्छा करो, सलूक अच्छा करो। कईयां ने घर मुलाजम रखे ने ना, ते कई बीबियां बड़े फराह दिल दी हुंदियां ने, आप खाना पहलो खांदियां ने मुलाजम नूं पहलो खिला देंदियां ने। अल्लाह अकबर कबीरा, फिर चहल पहल अल्लाह होर करदे जांदे ने वधांदे जांदे ने। क्या सुभान अल्लाह। अच्छा सुननी बात कि हजरत इब्राहिम खलीलुर रहमान अलैहि सलातो कई देर तक खाना प्यार इंदा जिन्ना चिर कोई लंघदा मुसाफिर वे शामिल ना करदे खाना ना खांदे, ते वेखिया की इधर दरवाजे रखे ने घर दे, कदी इधरों वेंदे ने कदी इधरों वेंदे ने कदी इधरों वेंदे ने। एक मेहमान मुसाफर नजर आया, बुला के ले आए, उन्हें पता नहीं किन्नी को भुख लगी थी, जल्दी ना उन्हें खाना शुरू कर दिया, फरमाया उठ जा। उन्हें आख्या की होया, कह लगे तू अल्लाह का नाते ले आ, कोई नहीं ते मेरे अल्लाह मुस्कुरा पे, जद अल्लाह मुस्कुरा पे ते कम अल्लाह साडे ते मुस्कुरा पे, अल्लाह साड़िया ऐसिया अदावा बना दे। अल्लाह जी की होया, मेरे इब्राहिम जी क्यों उठाया जे, इन्हें बिस्मिल्ला नहीं पढ़ी, तुहाडा नाम नहीं लिया। अल्लाह फरमांदे ने इब्राहिम जी जदों दा पैदा होए मैं इंदे उते इनामा दियां बारिशां करदा जाना वा, इन्हें कदी मैनू याद नहीं कीता। तुसी इन्नी जल्दी गुस्से विच आ गए, प्यार नाल समझाओ नेमतां अता करन वाला कौन है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इन्हू अल्लाह दा नाम समझाओ, सुबहान अल्लाह। अवे ना दर्स कैसे हजरत इब्राहिम खलील रहमान अलैहि सलातो व सलाम। आइए हुण अगे गल टोरिए, तेरे ते मेरे आका ने फरमाया वला यहुजु अला तामिल मिसकीन, मस्कीन नु खाना खिलाया करो, बेरगबती ना करया करो, गुस्से ना होया करो, चीजा छुपाया ना करो। ए अल्लाह ने तुहाडे ते फजल फरमाए ने, अल्लाह ने फजल फरमाए ने, ए खाने जनाब तेरे घर विच चहल पहल अल्लाह ने की, दूजे नु भी शामिल करया कर। वला यहुजु अला तो आमिल मिसकीन, अगे हुण सुनिए फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लजीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लजीना हुम युराउन व यमनउन अलमाउन। अल्लाह ने फिर तुहानू खबरदार फरमाया, हलाकत है उन्हां नमाजियां ते जड़े नमाज बड़ी सुस्ती नाल पढ़दे ने, दखलावे वास्ते पढ़दे ने, नमाज वे सुस्ती ना करया कर, नमाज वे सुस्ती ना करया कर। ए ऐसा अमल है जड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी कर दे, खास करके फजर दी नमाज दी, अल्लाह उन देरी दगे जब बरकतां अता फरमा दें देने, और दखलावे वासे नमाज ना पढ़या कर। वयमनाउन अलमाउन, बर्तन दियां चीजां नू रोकया भी ना कर। अगर अल्लाह ने तेनू मकान अच्छा दिता है, अल्लाह पाक ने तेनू कारोबार अच्छा दिता है, अल्लाह पाक ने तेनू सवारी अच्छी दी है, अल्लाह पाक दे तेरे ते बड़े फजल ने, और तेरा हमसाया गरीब है, जरूरत पै जांदी है, वो आके तेरे को आखे मैनू फलानी चीज चाहिए, रोकिया ना कर। माउन दा लफज बोलिया, और ज्यादातर वास्ता औरतां नू औरतां दे नाल पैंदा है, और औरत को चीज मंगे अच्छे अंदाज ना लै ते वापस जा, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने आखिया कई चीज दे दीए ते उंज दी वापस मिलती, उंदी वापस भी नहीं मिलती। ते अल्लाह पाक अच्छे अंदाज ना लैन दी ते वापस करन दी तौफीक अता फरमाया खो, आमीन। ये बीमारी बड़ी वड्डी है, ते इहदा इलाज होना चाहिए कि नहीं। एक बंदे ने जाके भाई साहब कोल गया, भाई साहब मैनू 50,000 दी 20,000 दी 25,000 दी जरूरत है, अज दा जुमा तुहानू लैक्चर दे तौर ते सीने ते लिख लो
किसी की नेकी नूं इंज जाया भी ना करोगे, उन्हूं ऐसा तुसीं तमाशा वहाओ कि वह दूजे उत्ते भी एहसान करना छड़ दे। लैन ना पैसे, तुहानूं एक महीने बाद वापस दे देंगा। महीना भी गया, दो भी गए, तीन भी गए, भाई साहब ने आके पूछ लिया दसो जी वो तुह पैसे लिया सन? दे लवांगा, मैं नठिया जाना, मैं भजिया जाना। इन्हें बोलो विहार की कीता है? हजरत उमर बिन खत्ताब, मैं तो फिर सहाबा की गल लिया लगा। अल्लाह साड़िया जिंदगियां सहाबा जैसिया बना दे। तुहाडे दस मिनट लेने ने सहाबा के नाम ते, इंशाला अगे जाके बात करनी है कि जिन्ना पाकिस्तान में तमाशा लगा है इंशाला सारे दफन हो जाएंगे। सहाबा की अजमत आखो जिंदाबाद, सहाबा की अजमत, अबू बकर सिद्दीक की अजमत जिंदाबाद। सहाबा की गल सुनो कि हजरत उमर बिन खत्ताब प्यार नाल प्यार नाल ठंड एडी कोनी जिन्नी तू सानू लाइ, मैनू तो पसीना आ गया। आखो रजी अल्लाह ताला अन्हो, खड़े ने एक बंदा कोल खड़ा है, एक बंदा नमाज से नमाज पढ़ता जा रहा, नमाज पढ़ रहा है तो बंदा तारीफ कर लग पाया, जी वेखो किड्डा वड्डा नमाजी है। आपने फरमाया कभी तेरा लैन देन भी होया कि नहीं है? इंदरा कभी तेरा लैन देन भी होया कि नहीं? कह लगा नहीं। फरमाया तेनू भी पता अच्छा है कि नहीं अच्छा? कई नमाज से भी धोखा खा जाते ना हाई साहब से, हाई साहब के हजा से भी धोखा खा जाते हैं। अल्लाह पाक साडा लैन देन के मामलात अच्छे करे। और वापस कर दे, वापस चीज अच्छे अंदाज न ली तो वापस भी, अगर तुम पहुंच के चीज वापस करो तो तुम्हारी कदर वधेगी कि नहीं? बोलो तो जो नजर नज़रअंदाज ही कर दे, बीमारी है कि नहीं? बोलो शायद इतने ना हो, मैं मुगालते चुवा कई किसी को ले लेंगे तो वापसी का कोई चक्कर इंज ना करो। आ जरा चाबी देना ही साहब, मैं तेरा जाना अपनी गड्डी देना, अपनी सवारी देना, तो जो वापस आईए सवारी उस हालत में रही राई साहब ने दूजी वेरी मैनू भी लौड़ पै जो ना साहब तेल भी मुका है तो मोटरसाइकिल भी भावें चंकी वो पेंचर खलोती है देन गए इंज दे वर्तना वे ना करो इस अंदाज ना अपनाओ इंज हो जाओ जिमें रेशम होंगी है कि मुहम्मद रसूलुल्लाहारी रोहमाओ बैन आखो रोहमाओ बैन आवे ते हमसाए दुनिया ते ने नबी पाक ने तकीद फरमाई है अपने हमसाए न चंगा सलूक करो, अच्छा सलूक करो, उनके नाल अच्छा सलूक करो, तुम्हारी गल गवाई दे। इस दुनिया तो जाना कि नहीं? मैं सुबह दरस विच कह रहा तेरी मैयत पई होए लोग गवाही देंदे होन, इंदा बैठना भी चंगा सी, इंदा बोल भी चंगा सी, साडे बहिंदा सी, गल्लां चंगियां करदा सी, इह गवाहियां मिल जाणगियां इंशाला नजातां हो जाणगियां। को इंशाला अपने साथी नाल बवे, अपने घर विच बवे, अपने जनाब असीज़ वकार विच बवे, अपने दोस्तां यारां विच बवे, उत्थे अच्छे अंदाज नाल पेश आया। सारे तेरे साथी ने ना नमाजी तेरे कोलो तंग होए, ना मस्जिद दा खतीब इमाम तेरे कोलो तंग होए, ना मस्जिद दा इमाम अपनियां नमाज हाय नमाजियां नूं तंग करे। इंज दे बन जाओ, इंज दे बन जाओ, एक तस्बीह दे दाने हुंदे ने इंशाला कामयाबियां हो जाणगियां। अल्लाह तुहाडे मेरे जन्नत च महल कठे बनाए। कह दिओ आमीन। एडी वड्डी गल सी ते आमीन तुसा छोटी जी आखी है, फिर छोटियां छोटियां कोठियां लैणियां जे के वड्डे महल लैणे जे। अल्लाह जन्नत विच तुहानू मैनू एक दूजे दा गवान ते साथ नसीब फरमाए। गल थोड़ी नहीं, अल्लाह पाक उथे भी साथी बनाए। आओ हुण मैं गल करन लगा, ओ साथी ओ नबी पाक दा हमसाया जिंदे बारे कुरान आंदा है ला तहजन इन अल्लाह माना। नहीं समझ आई? गम ना कर, साडे दोवां दे नाल कौन है? नबी पाक दा हम सफर अबू बकर, अबू बकर जिन्निया मलंगा ने गालियां दितियां ने पिछले हफ्ते दे अंदर गज वज के आखो अबू बकर, अबू बकर दो टगे दा नहीं। और उलमाए बरेलवी नूं मैं सलाम करना जिन्ना ने उंदा मुंह तोड़े, मुफ्ती हनीफ कुरैशी उते करोड़ लानत होए। आखो किन्नी लानत होए? थोड़ी है, किन्नी लानत होए? उन्हें की क्या है?
चार टगियां दी खातर और शिया दे खुश करन वास्ते आंदा अबू बकर नू हदीस सुनने विच गलती भी तो लग सकती है ना, हाय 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 सीना फट जाए जिस अबू बकर दे बारे नबी पाक ने आखे है जो कुछ अल्लाह ने मेरे सीने ते उतारे है मैं सारा अबू बकर दे सीने ते नचोड़ दिता है। उन्होंने आखे जाता है अबू बकर बोलो प्यार नाल अबू बकर आंदा अबू बकर नू सुनने विच गलती तो लग सकती है ना, हाय हाय तेरा जमीर मुर्दा तेरी सोच मुर्दा तेरा इलम किसे कम दा नहीं। और बरेलवी उलमा ने उहदा मूंह तोड़े है अपनी मजलसा विच नारा लगाया है अबू बकर अबू बकर जिंदी जुबान तो निकले सच निकले मैं ते तू सिद्दीक नहीं बनाया बनाया ते अरशां वाले खुदा ने बनाया। और नबी पाक ने फरमाया कि मेरे तो बाद सब तो अफजल अमल और सब तो आला मुकाम अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने हजरत अली अल मुर्तजा उन्हां दे बेटे मुहम्मद बिन हनफिया रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद नूं पुछ रहे ने अब्बा जी नबी पाक तो बाद किंदा मुकाम है ते आंदे ने अबू बकर किन्ने आख्या प्यारे अली ने किन्ने आख्या प्यारे अली ने आख्या बेटा फिर पुछ दे अबू बकर तो बाद किंदा मुकाम है फरमाया उमर बिन बेटा जल्दी नल बोलिया फिर तुहाडा फरमाया नहीं मैं ते आम मुसलमान अली दा फतवा नबी पाक तो बाद अफजल मुकाम किंदा अबू बकर तू दो टगे दा होके कहना कि अबू बकर नू सुनने जे गलती लग गई है कैसी कैसी जहालत फैलाई जा रही है। और इनिया मजालस हुई ने अम्मा फातिमा तो जहरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कोई ऐसा मुतालबा नहीं होया जो होया ते दो चार मिनट अंदर बाद खत्म होइए अबू बकर ते इतराज अली नू रिया नहीं रिया बल्कि अबू बकर दी इमामत दे अंदर प्यारे अली ने 17 नमाजा पढ़िया ने किनिया नमाजा ते जो इतराज हुंदा कहिंदे जी हक खा लिया हक खा लिया तेनों बहुता फिक्र है कि अली नू फिक्र सी रजी अल्लाह ताला अन्हो कोई झगड़ा नहीं भाई अबू बकर दे इतराज करने आज भी सुते ने ते आमिना दे लाल दे नाल सुते ने उन्हां दा साथ अल्लाह ने ऐसा बनाया तुसी आंदे ना मैं जिवें तुहाडे नाल दुआ की थी अल्लाह तुहाडे मेरे जन्नत च महल कट्ठे हो जान जिन्हें आमिना की अल्लाह कबूल फरमाए जिन्हें सुस्ती की थी उसका थोड़ा जहां फिर दूर ही होगा अल्लाह पाक तुहाडियां सुस्तियां दूर फरमाया। ये तो एक दुआइया हुंदा बंदा मुहब्बत नाल अंदर नेकां च अल्लाह बिठाए तो नेकां विच जिंदगी गुजर जाए और आखिरी वेला भी आए तो नेकां दे विच अल्लाह शामिल फरमाए। आओ जरा सुनना ते अनल एवे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नो इंज करके चादर खोले ते जदो गार दे अंदर जांदे ने सुराख ने अबू बकर ने चादर फाड़ के सारे सुराख बंद किए ने एक सुराख बाकी रह गया ते आंदे ने अल्लाह दे रसूल तुसी अंदर आ जाओ ते आका पुछदे ने अबू बकर चादर किथे वे फरमाया सोनिया मैं टुकड़े करके सुराख बंद कर दिते ने ते मेरे आका ने उथे दुआ फरमाई है अल्लाह जन्नत वे जिथे महल मेरा होए नाल अबू बकर दा होवे जिथे महल मेरा होए नाल किंदा होए अबू बकर सिद्दीक दा होए रज़ी अल्लाह तआला नो जा हदीस दियां किताबां अंदर मौजूद है सीरत दियां किताबां अंदर मौजूद है जदो मेरे आका मेरा आयते गए जबरील आंदा सुनिया मैं अगे नहीं जा सकता मेरे नूरानी पर जल जाणगे ते अबू बकर सुनदे ने सुनिया मैं तुहाडा साथ ना छड़दा भावे सारा ही जल जांदा अबू बकर दे बारे सुन तू भी जिंदगी इंज बसर कर किवे बात नाल बात अल्लाह पाक ने जोड़ दी है तौफीक अता फरमाई है मेरे आका खुतबा आखरी इरशाद फरमांदे ने आका फरमांदे ने मैं सारिया दे एहसानात दा बदला चुका चुकिया दे चुकिया अबू बकर दे एहसानात दा बदला कौन देवेगा
क्योंकि अबू बकर ने इंज जेब की सोने जिन्ना माल चाहिए लीलो जिन्ने पैसे चाहिए ने लीलो ये इस्लाम ते मेरे आका खर्च करते जाते ने। और मेरे आका ने फरमाया अबू बकर दे माल ने मैनू बड़ा फायदा दिता है, मैं किरे गुलाम आजाद करवाए ने किरे अल्लाह की राह में खर्च किए ने। वो अबू बकर दे बारे गल करने जिन्हें घर बार सब कुछ दीन तो लुटा छड़े आए वो बीबी सहरा दा हक किवें खा सकदे न। वो बंदा बन भंगियां चवला ना मार नबी दे सहाबा नाल मुहब्बत दा इजहार कर। अबू बकर ते ओवे सारे सहाबा दा ईमान एक पलड़े दे अंदर ते अबू बकर सिद्दीक दा ईमान एक पलड़े दे अंदर। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे आका दे गले पाक अंदर जदों कपड़े पा के वट चाले जा रहे ने ते अबू बकर दौड़ते आए आन के दौड़ के आंदे ने आता को थोलू ना राजुलन आया कोला रबी अल्लाह। ऐसे बंदे नू मारना चाहते जड़ा दा मेरा रब कौन है उची बोलो। ऐसे बंदे नू कतल करना चाहते हो सारे ने नबी पाक नू छड़ के अबू बकर नू मारना शुरू किया। आज 22 तारीख है चंद की किन्नी तारीख है ते अबू बकर सिद्दीक दी वफात दा दिन याद रवेगा बोलो। अज जमादो सानी दी 22 तारीख है वो जिन्हें 2.25 साल हुकूमत की थी है सुबहान अल्लाह। ओ ना अबू बकर सिद्दीक जिन्हें खत्मे नबूवत उस वक्त दिफा फरमाया है। अबू बकर सिद्दीक जिन्ना जका देन तो इनकार किया है उन्हां नाल जिहाद किया। अबू बकर सिद्दीक जिन्हें कुरान नू जमा किया। अबू बकर सिद्दीक जिन्हें उस वक्त दे अंदर जो सहाबा थोड़े जे डहे पैर हिलदे ने जिन्हें जुर्रत दी है जिन्हें मदीने दे सरहदां ते पहरे लगाए ने। अबू बकर सिद्दीक और नबी पाक दे नाल चलन वाला अबू बकर और जिन्हें सब तो पहला गवाही दी है मुहम्मद अल्लाह दे रसूल ने पैगंबर ने। और मेरे आका फरमांदे ने मैं जिंदे अगे भी दावते इस्लाम पेश कीती है उन्हें कोई ना कोई झिझकदा जा सवालिया कोई अगो बात कीती है नहीं कीती थी अबू बकर सिद्दीक ने नहीं कीती सुभान अल्लाह। और मेरी आका दी जिंदगी पाक दे अंदर कोई एक लम्हा ऐसा नहीं घर दी तनहाई तो बार मेरे आका ते अबू बकर अलहदा होए होन सुभान अल्लाह। हर वक्त नाल हम सफर बन वाले मेरे नबी दे साथी मेरे नबी दे नाल जिंदगी गुजारन वाले और हिजरत दा साथी भी अल्लाह पाक ने अबू बकर सिद्दीक नू बनाया। और नबी पाक दी जिंदगी दा आखरी वेले आ फरमांदे ने मरू अबा बकर हल उसल्ली बिन्नास। अबू बकर नू कवो लोगां नू नमाज पढ़ान किन्नू कवो अबू बकर गे बोलो सिद्दीक ही तुसा कहना अबू बकर। मेरा दिल कर दिया दिन तेरा ता गुजर जान असी कहिंदे जाइए अबू बकर अबू बकर अबू बकर। एक टगे दा मलंग हो गए अबू बकर दी पगड़ी उछाले तेरा सी हाथ भी उतो तक पहुंचन देवांगे। भंग पी के जो मर्जी करी जा हां पैसे बटोरी जा लेकिन सहाबा दे बारे मंदा बोलेगा जड़ा अबू बकर दे बारे मंदा बोलता उन्दे ते करोड़ पावे किसे मसलक दा होए किसे जमात दा होए। और इंशाल्लाह तुहाडी मेहनत रंग लिया रही है आखो इंशाल्लाह। अलामा एहसान इलाही जहीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया सी कि लोग एक वेला सी कि लोग अहले हदीसा नू बेड़ बकरी समझदे सन लेकिन अलामा इसान अली जहीर उठे उन्हें आख्या वाह जमात है जिंदे को अल्लाह का कुरान है मुहम्मद का फरमान है सल्लल्लाहु तावी तुसी परेशान हो जाओ तारक जमील साहब को गलती हुई कबर पक्की बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस की बात रंग ले आई मुफ्ती तारक मसूद का बयान मौजूद है उन्हें आख्या कबरां नू नहीं पूजदे अहले हदीस पकिया कबरां नहीं बनांदे अहले हदीस दीवे नहीं बालदे अहले हदीस चादरां नहीं चाड़दे अहले हदीस पतिया नहीं नछावर करदे अहले हदीस वो गवाही देन ते मजबूर होए आसमान दी नीली छत थले अगर सच्चा मसलक है ते मसलक आखो अल्हम्दुलिल्लाह।
अताउला बंदयालवी की गवाही मौजूद है। उन्हें आखा जी भावे साडा ही है, गलत काम करेगा तो टोकांगे। मुफ्ती हनीफ कुरैशी बोलिया, उन्हें अपने बोले, इंशाला एक वेला आएगा हर जगह ते होएगा किताब सुन्नत दा परचम होएगा। आखो इंशाला तुसी ढिले पींदे जा रहे हो, तुहाडी दावत सच्ची, तुहाडा पैगाम सच्चा, मिलके दीन दा कम करिए। उन्हें आखिया जी बरेलवी उलमा ने कि इन्हें गलत बयानी तो कम लिया, कम इमली इलमी तो कम लिया, इंदा इलम इस काबल नहीं। कहने अबू बकर सिद्दीक दे बारे बात कहिए, अबू बकर ते ओवे जिन्हों अल्लाह दे नबी ने सिद्दीक आख्या है, जिंदी बेटी नू सिद्दीक आख्या है। कैसा अबू बकर दा साथ गुजरिया, और नबी पाक अलैहिस्सलात वस्सलाम दुनिया तो चले गए, अबू बकर सिद्दीक दा आखिरी वेल है। कौन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने अपनी बेटी नू कोल बुलाया, कह लगे आज तक जिन्ना बैतुल माल विचों खर्चा में लिया, मकान फरोहत करके बैतुल माल विच पैसे जमा किए जान, जड़ा दुनिया का एक पैसा रखना पसंद नहीं करता। कह लगे दो चादर ने, एक चादर बाजार ले लेना, ये मेरे कफन में शामिल कर लेना। तो बेटी कह लगी कुवत है, पैसे हैं, माल हैं, चादर तिने नवी ले लेने। ते अबू बकर सिद्दीक फरमान लगे अल्लाह ने मेरिया चादर नवियां पुरानियां नहीं वेखनिया, अल्लाह ने ते अबू बकर दे अमाल वेखने ने, अमाल चंगे होंदे ते नजात हो जाएगी। आखिरी वेला ते कह रहे ने रब्बी तवफ्फानी मुसलिमन वअल्हिकनी बिस्सालिहीन, अल्लाह मैं फौत होवां ते मुसलमान होवां, मैनू नेका विच मिला दई। फौत होए जिस दिन नबी पाक की वफात हुई ते अबू बकर दी हुई, जिथे कबर नबी पाक दी उथे अबू बकर सिद्दीक दी बनी। अल्लाह तुहानू मदीने जाना नसीब फरमा, जो नबी दा कबर वे साथी, जिंदगी वे साथी, ते हौज़े कौसर ते ईमान है। जड़ा अबू बकर नू गालियां देन वाला हौज़े कौसर दा पानी पी सकदा है? बुलंद आवाज नाल पावे कोई बुजुर्ग है, नौजवान है, बच्चे बोले, जिथे अबू बकर बैठा होगा इन्हां नू जड़े अबू बकर नू बुरांद ने हौज़े कौसर दा पानी नहीं मिलेगा, ओनू मिलेगा जिंदे अंदर सहाबा दी मुहब्बत होएगी, अबू बकर सिद्दीक दी मुहब्बत होएगी। नबी पाक अलैहिस्सलात वस्सलाम ने फरमाया, एक सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुहाडी उम्मत बड़ी होएगी, तुहाडे कोल बर्तन किन्ने गु होणगे? मेरे आका ने फरमाया जिवें आसमान दे सितारे ने, अज तक उन्हां दी गिनती कोई नहीं कर सकिया, इन्ने ज्यादा बर्तन होणगे। मैं पानी दे भर भर के अबू बकर नू देवांगा, उमर नू देवांगा, अबू बकर ते उमर अगे मेरे मनण वालिआं नू देणगे। अल्लाह उन्हें खुश नसीबा च असी शामिल होइए। अपने आप नूं इंज बना लो जिवें नबी पाक दे सहाबा सन, जिवें आए गल फिर आ गई है, जिंदे नाल प्यार होए, जिंदे नाल मुहब्बत होए, बंदा उंदे नां फिर अपने बच्चियां ते नामां ते रखदा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने अपने एक बेटे का नाम अबू बकर रखा, तो सुबहान अल्लाह कह दे। तो जो अली नू हजरत अबू बकर ना दुश्मनी होंगी, कदी अपने बेटे का ना अबू बकर ना रख दे। तू तो इन्नी भंग पी ली, तेनू तो होश ही कोई नहीं। और एक गल याद रखना, तीन बंदे बड़े खतरनाक ने पाकिस्तान के अंदर, जिन्हें लिबादा अहले सुन्नत दा उड़िया। और मैं बड़ी खुशैंद बात है कि सुन्नी उलमा ने किरदार अदा किया, और इंशाअल्लाह रहमान असी दावत देंगे के मसले के हक्का वल आ जाओ, अपनिया नक नसबंदियां तोड़ दियो, तुहाडी अल्लाह शान घटाएगा नहीं। जिंदे कोल कुरान ते हदीस होण दी शान बोलो घटदी है नहीं घटेगी। खुल के कहो, ओ बात कहो जिहड़ी अल्लाह दे कुरान अंदर मौजूद है, मुहम्मद दे फरमान अंदर मौजूद है। इंशाअल्लाह लोग सीधे रास्ते वल आउणगे। तीन बंदे बड़े नुकसानदेह ने, एक कोकब नूरानी, मुफ्ती हनीफ कुरैशी और इलियास कादरी साहब। उन्हें हुण की नवा शोशा दिता है कि अगर तुहाडे घर बीवी लड़दी है ना, उन्हें नुकसा दिता, तुहानू दस दिया कि किन्ने दीन दे अंदर खराफात फैल रही ने, इन्हों तो खबरदार हो जाए। नुकसा दे रहा है, अंदर एक कागज़ लवो, उत्ते डब्बा बनाओ, डब्बा बना के तवीज़ की शक्ल का अपनी दाड़ के थले रख लो, बीवी लड़ती जाए तुसी उन्हें दबाते जाओ।
आखो अस्तगफिरुल्लाह। इन्हां कोल को कुरान की गल है जे असी आने छाण बुरे को बच जाओ, छाण बुरे को उथे आओ जिथे अल्लाह का कुरान होए तो मुहम्मद का फरमान होए। तो जड़े कोकम नूरानी साहब ने उन्हें की आखे आंदे ने जी पीर अब्दुल कादर जिलानी आखो रहमतुल्ला है पीर साहब साढ़े ने मल इन्होंने मारिया तो कोई गल नहीं, ये फराडिए ने, बोलो की ने फराडिए ने, वो साढ़े ही ने। अल्लाह पाक जिथे अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्ला है अलह लेटे ने अल्लाह करोड़ा रहमतों की बरखा नाजल फरमाए। उन्होंने बारे कह लगा जी वो बैठे सन मदरसे के अंदर तो कोल उन्हों का तालब इलम भी बैठा सी, मुर्गी दे विच दाल दे विच मुर्गी सी, खाना पकिया सी ते पीर साहब मुर्गी खा रहे सन ते बच्चा की खा रहा सी दाल। उतों दी वालदा आ गई, उन्हें आख्या पीर साहब की कर दे वे आप मुर्गी खा रहे हो और मेरे बेटे नूं तुसीं दाल खिला रहे हो। तो कह लगे अच्छा आ थोड़ी देर गुजर जाती है, उन्हें सारा गोशत खा के हड्डियाँ रखियां ते क्या कुम भी इजनी, कुम भी इजनी ला नहीं किया, कुम भी इजनी मैं तेनों हुक्म करना जिंदा हो जा, तो मुर्गा जिंदा हो गया। ऐसे शोभदाबास दीन अंदर खराफात पैदा करने वाले इंशाल्लाह मिट जाएंगे। ते हनीफ साहब ने आख्या जी अबू बकर नु सुनने में गलती लग गई, आखो अस्तगफिरुल्लाह। नबी पाक को अबू बकर गल्लां सुने, ये अबू बकर दी हदीस सी, इन्दे कल्ले रावी ने, उन्हें आख्या मैं हदीस सुनी एक नबी पाक ने फरमाया जड़ सी माल छड़ने आ उह सदका हुंदा है, विरासत तकसीम नहीं हुंदी। किन्ने आखे अबू बकर ने जदों इख्तलाफा सहाबा अंदर पैदा होया नबी पाक नू दफन किथे करिए, ते कल्ले अबू बकर ने आख्या नबी जिथे फौत हुंदा है उथे ही दफन हुंदा है। फिर इख्तलाफ पैदा होया कि नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम नू कपड़े उतार के गुसल दईए या उंज दईए, अल्लाह ने गनूदगी तारी कर दी है, आवाज आई के सोने पैगंबर दे कपड़े ना उतारना, सोने नबी नू कपड़िया समेत गुसल दिता गया। फिर अगे गल आई कि नबी पाक दा जनाजा कौन पढ़ाए, किसे विच इन्नी हिम्मत है सी, मेरे आका दी खता ही कोई नहीं। हाँ दरूदो सलाम से पढ़िया जा रहा है, अबू बकर ने फरमाया दस दस आंदे जाओ दरूदो सलाम पढ़ते जाओ, दस दस आंदे जाओ दरूदो सलाम पढ़ते जाओ, इमामत नहीं हुई। अबू बकर दे बारे गल्लां करने जिंदे बारे सोने नबी ने फरमाया अबू बकर कयामत नू जन्नत वल जाएगा, अठा दरवाजे दरवाजे खोले जाएंगे। वो कौन होएगा? अबू बकर उची, अबू बकर उची, अबू बकर। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।